साहब की मेरे निगरानी में गश्तियों का बंदोबस्त किया गया है। अगर किसी को मकान से निकलना है तो आवाज दे। गाड़ी ने वीडियो नेटवर्क साहब की मेरे निगरानी में गश्तियों का बंदोबस्त किया गया है। अगर किसी को अपना मकान छोड़ना है तो आवाज दे। मास्क निकालो, बोलो फरहान भाई की तरह।